भारत की धरती पर हर पर्व सिर्फ एक उत्सव नहीं बल्कि एक संदेश है। और होली यह तो रंगों का महायोग है। श्री कृष्ण ने गोकुल और वृंदावन में रंगों से खेल के हमें सिखाया कि जीवन के हर एक पल को योगमय बनाएं। होली के हर रंग और हर भाव के पीछे एक गहरा आध्यात्मिक संदेश छिपा होता है। यह सिर्फ बाहरी रंगों का उत्सव नहीं बल्कि भीतर के भावों और ऊर्जा को जगाने का भी पर्व है। जैसे लाल रंग प्रेम और शक्ति का प्रतीक है, जो हमें भीतर की ऊर्जा और जीवन शक्ति का स्मरण कराता है। नीला रंग गहराई और अनंतता का प्रतीक है, जो हमें आत्मा की असीम शांति का बोध कराता है। पीला रंग ज्ञान और साधना का प्रतीक है, जो हमें भीतर के प्रकाश को पहचानने की प्रेरणा देता है। हरा रंग प्रकृति और संतुलन का प्रतीक है, जो हमें जीवन की सहजता और आनंद में रमने की याद दिलाता है। होली केवल बाहरी उत्सव नहीं बल्कि हमारे अंदर छिपी भावनाओं और आध्यात्मिक चेतना को जागृत करने का भी अवसर है। जब हम रंगों में सराबोर होते हैं तब हमें अपने भीतर की याद आनी चाहिए, वह शुद्ध प्रेमपूर्ण और आनंदमय चेतना जो हर क्षण हमारे साथ है। होलिका दहन की अग्नि सिर्फ बुराई का अंत नहीं, यह हमारे भीतर की नकारात्मकता को भी जलाने का प्रतीक है। प्राचीन समय में होली के रंग पूरी तरह से प्राकृतिक होते थे और इन्हें पेड़ पौधों, फूलों, जड़ी बूटियों और मिट्टी से तैयार किया जाता था। तब रंगों का उपयोग केवल मनोरंजन के लिए नहीं बल्कि शरीर और मन को स्वस्थ रखने के लिए भी किया जाता था। बुरांश, नीम, हल्दी और चंदन, गुलाब के फूल आदि से होली के रंग तैयार किए जाते थे। ये त्वचा और आंखों के लिए सुरक्षित थे। इन रंगों में औषधीय गुण होते थे, प्रकृति से जुड़ाव बढ़ता था और पर्यावरण को भी कोई नुकसान नहीं होता था। आजकल के केमिकल युक्त रंगों की तुलना में ये पुराने समय के प्राकृतिक रंग कहीं अधिक शुद्ध, सुरक्षित और लाभदायक थे। अगर हम फिर से प्राकृतिक रंगों की ओर लौटे तो होली और भी आनंदमय और स्वास्थ्यवर्धक बन जाएगी। आजकल केमिकल रंगों के इस्तेमाल से त्वचा पर एलर्जी और अन्य समस्याएं हो रही है। इसलिए प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल करके हम असली होली मना सकते हैं और अपने पारंपरिक तरीकों को फिर से अपना सकते हैं। प्राकृतिक रंगों का उपयोग करके न सिर्फ आप अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे बल्कि धरती को भी बचाने में मदद करेंगे। होली सभी को खेलनी चाहिए, ठीक वैसे ही जैसे एक बच्चा खेलता है, बेखौफ, बेपरवाह और पूरी मस्ती के साथ। ना कोई चिंता, ना कोई झिझक, बस रंगों में घुल जाना, हंसी में खो जाना और उन पलों को पूरी तरह जी लेना। पुराने कड़वे अनुभवों को जलाकर एक नया जीवन जीना ही असली होली है। जैसे होलिका दहन में बुराइयां जलाकर हम नए सवेरे का स्वागत करते हैं, वैसे ही हमें अपने भीतर की नकारात्मकता, दुख और बीते समय के दर्द को छोड़ देना चाहिए। एक ऐसा जीवन अपनाइए जिसमें शांति हो, जहां मन हल्का और मुक्त हो, जहां उल्लास हो, हर पल को पूरे उत्साह और आनंद के साथ जिया जाए, जहां दया हो, हर इंसान और जीव के प्रति करुणा और प्रेम हो। बीते हुए कल को छोड़िए, आज में जिए और एक ऐसा जीवन बनाइए जो सच्चे आनंद और प्रेम से भरा हो। इस बार होली सिर्फ बाहर नहीं बल्कि अपने भीतर भी खेलें। आइए योग के रंग में रंगे, श्री कृष्ण की भक्ति को मन में सजाएं और अपनी जिम्मेदारी समझें। संकल्प ले, हम होली को प्राकृतिक रंगों से, जल की बचत करके और पर्यावरण का सम्मान करते हुए मनाएंगे। इस पर्व को ऐसे मनाएं कि प्रकृति को नुकसान ना पहुंचे और होली के नाम पर किसी के साथ गलत व्यवहार ना करें, ताकि हम आने वाली पीढ़ी के लिए एक सुंदर, स्वच्छ और स्वस्थ विश्व छोड़ सके। हम पहले ही अपने त्योहारों को काफ़ी विकृत कर चुके हैं। आइए प्रकृति का सम्मान करते हुए
इन्हें इनकी मूल परंपराओं के अनुसार मनाएं जिसके लिए वो बनाए गए थे। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री कृष्ण।